गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज अगर मैं आपको बोलूं कि 13 से 15 मिनट्स में आप एज अ पेरेंट अपने बच्चों को और अपने आप को हेल्दी कैसे बना सकते हैं, यस इट इज पॉसिबल थ्रू 3 टाइप्स ऑफ मेजर प्राणायाम। लेकिन उससे पहले बताने से पहले मैं आप सबसे पूछना चाहती हूँ कि क्या आपको पता है कि 0 to 1 ईयर्स की एज में जब बच्चा बहुत ज़्यादा है, छोटा बच्चा, तो हम कहते हैं एज अ पेरेंट्स कि अभी इतना कुछ नहीं सिखाएंगे बच्चे को क्योंकि अभी ये बहुत छोटा है। यहाँ हम रॉन्ग हैं। 0 to 1 की एज में जब बच्चा पहुंच जाता है तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के हिसाब से, रिसर्च के हिसाब से बच्चे का जो ब्रेन डेवलपमेंट है वो बहुत रैपिड होता है, बहुत फास्ट होता है। इस दौरान बच्चा बहुत सारी चीजें आपसे सीख सकता है, बल्कि आप कोई भी फॉरेन लैंग्वेज उसको सिखा सकते हैं मदर टंग के अलावा, और आप बहुत अच्छे पॉजिटिव उसको कुछ ग्रीटिंग सिखा सकते हैं, मम्मा पापा ब्रदर सिस्टर के नाम आप बता सकते हैं, कुछ पॉजिटिव चीज़ें उसको आप सिखा सकते हैं। 0 to 1 की ईयर्स में भी वो सीख सकता है। यस, सो मेक श्योर कि आप अपने बच्चे को कभी भी छोटा मत समझिए कि वो 0 to 1 की ईयर्स में बहुत छोटा है तो अब चीज़ें नहीं समझेगा। वो समझता है क्योंकि उसका ब्रेन डेवलपमेंट बहुत ही रैपिड तरीके से ग्रो हो रहा है। अब आते हैं हमारे 3 टाइप्स ऑफ प्राणायाम पे, जो आपके जो हेल्दी बच्चे हैं, जो हेल्दी पेरेंट्स हैं, वो भी ये प्राणायाम करें, और जो हेल्दी पेरेंट्स हैं वो भी ये प्राणायाम करें। एक प्राणायाम का ना एक वक्त होता है, कहते हैं कि जो सुबह का प्राणायाम होता है बच्चों के लिए और एडल्ट्स के लिए वो सोने के समान होता है। जो दोपहर का प्राणायाम होता है वो कुछ चांदी के हिसाब से होता है, और जो शाम का प्राणायाम होता है ब्रॉन्ज या कॉपर के हिसाब से होता है। तो सबसे अच्छा अगर प्राणायाम हमको करना चाहिए तो वो 5 to 6:30 के बीच में करना चाहिए। आई नो कि समर वेकेशंस हैं और बच्चों को सुबह उठना बहुत बुरा लगता है, बट एज अ पेरेंट आप यू मेक श्योर दैट एटलीस्ट 4 times अ वीक आप अपने बच्चों को 13 से 15 मिनट्स दें, अपने आप को भी, फॉर आपके जो इंटरनल सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम, मेंटल बॉडी, फिजिकल बॉडी हेल्दी बनाने के लिए। यस, आप कहीं भी रिसर्च कर लीजिए, ये 3 टाइप्स ऑफ प्राणायाम आपके इंटरनल बॉडी को, डाइजेशन पावर को मेंटली, इमोशनली, फिजिकली स्वस्थ बनाते हैं, हेल्दी बनाते हैं। कैसे? सबसे पहला जो प्राणायाम मैं आपको बताने वाली हूँ वो है भ्रामरी। भ्रामरी प्राणायाम इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्राणायाम, बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके बेनिफिट्स तो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ कि ये कैसे आप कर सकते हैं अपने बच्चों के साथ। ये वाली फिंगर्स ऐसे करके आप लगाएंगे अपने दोनों आँखों पे, अंगूठा लगाएंगे दोनों कानों पे और हल्का सा प्रेस करेंगे अंगूठे अपने दोनों कानों पे। ऐसे करके लिप्स के ऊपर फिंगर रखेंगे, लास्ट की 2 फिंगर्स नीचे रखेंगे और बी के समान आप आवाज़ लगाएंगे। कम से कम 3 to 4 मिनट्स। इससे आपका क्या होगा, क्या बेनिफिट्स है भ्रामरी के? इट हेल्प्स इन एलिमेंट रिलेटेड टू नोज, ईयर्स एंड आइज। मतलब आपके और आपके बच्चों का जो नोज़, ईयर्स और आइज़ कभी जो ब्लॉक हो जाते हैं, स्पेशली नोज़ और ईयर्स, जुकाम खांसी से, आइज़ अफेक्ट करती हैं मोबाइल ऑन स्क्रीन से, आईपैड से, टेलीविज़न से, तो ये हेल्दी बनाती हैं भ्रामरी प्राणायाम से। जस्ट ये 3 to 4 मिनट्स का प्राणायाम है, टाइम नहीं लगता है। ये आप अपने बच्चों को भी करवाएं अपने साथ बैठकर। नेक्स्ट इज अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम आप कैसे करें? थंब लीजिए, इस तरह नाक को हल्का सा बंद करके यहाँ से आप सांस लीजिए, हल्का सा
बहुत हल्के से आप सांस निकालिए, फिर से सांस यहीं से लीजिए और फिर इसको बंद करके सांस बाहर निकाल दीजिए यहाँ से। फिर से लीजिए सांस, निकालिए यहीं से। ऐसे आपको रिपीट करना है 5 मिनट्स, 5 to 6 मिनट्स आप अनुलोम विलोम करें। अब अनुलोम विलोम के क्या फ़ायदे हैं? अनुलोम विलोम हार्ट सिस्टम को हेल्दी बनाता है, हार्ट और लंग्स को स्पेशली, आपके मेंटल फंक्शनिंग को हेल्दी बनाता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग में हेल्प करता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम। जब कोरोना हुआ था तो बहुत सारे डॉक्टर्स बोलते थे कि अनुलोम विलोम करो, आपको हेल्प करेगा। यस, सो अनुलोम विलोम इन सब चीज़ों के ऊपर वर्क करता है, स्पेशली आपकी रेस्पिरेटरी सिस्टम। जब भी अगर आप किसी आयुर्वेद डॉक्टर से पूछेंगे ना कि मेरे छोटे बच्चे को जुखाम खांसी बहुत जल्दी जल्दी पकड़ता है, तो वो एक ही प्राणायाम आपको बताएंगे, अनुलोम विलोम। छोटे बच्चों के लिए अनुलोम विलोम तो औषधि का काम करता है, तो उनको तो ज़रूर करवाइए। अगर वो सीख नहीं सकते, एक बारी नहीं, 2 बारी नहीं, 3 बारी नहीं, 5 बारी उनको सिखाइए अपने साथ बैठकर, और फिर उनके फ़ायदे देखिए। और लास्ट रहेगा प्राणायाम कपालभाति। कपालभाति कैसे करेंगे आप? ज्ञान मुद्रा, इसको आप अपने नीज़ के ऊपर रखेंगे। ज्ञान मुद्रा आप अपनी दोनों नीज़ के ऊपर रखेंगे, नाक से सांस निकालेंगे बाहर, और जब आप नाक से बाहर निकालेंगे सांस, ऑटोमेटिकली आपका पेट अंदर जाएगा बाहर आएगा, अंदर जाएगा बाहर जाएगा। इससे क्या होगा? सबसे पहला आप अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी बना रहे हैं। आप पतले होना शुरू हो जाएंगे। आपकी जो चर्बी है, ये मैं खुद करती हूँ, मेरा बहुत फैट था, तो मैंने वेट लॉस भी करा है। मैं प्राणायाम के थ्रू अपना वेट लॉस करती हूँ नेचुरल तरीके से। सो ये आप एज अ पेरेंट और अपने बच्चों को भी बता सकते हैं, जो हेल्दी पेरेंट्स और हेल्दी बेबीज़ हैं। बेबीज़ इन द सेंस फ्रॉम 0 to मान लीजिए 1 ईयर्स तक प्राणायाम नहीं करवाना चाहिए, 2 ईयर्स तक, ठीक है। उसके बाद देखिए, जब 3+ का बच्चा हो जाता है ना, तो थोड़ा थोड़ा उसको प्राणायाम करवाना शुरू करिए, क्योंकि सर्दी जुखाम ज़्यादा लगता है बच्चों को। तो हम कपालभाति पे बात कर रहे थे। सबसे पहला जो हेल्दी पॉइंट है उसका, डाइजेस्टिव सिस्टम आपका हेल्दी करता है, और आपको पता नहीं है, ये ऑक्सीजन लेवल का जो मात्रा होती है, लेवल को बढ़ाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है, वो लेवल जो है वो कम करता है आपकी बॉडी को, आपकी बॉडी में। सो बनाइए हेल्दी एज अ पेरेंट अपने आप को, अपने बच्चे को। 3 टाइप्स ऑफ प्राणायाम 13 से 15 मिनट्स रोज़ दीजिए अपने आप को। पूरे दिन में अगर आप 13 से 15 मिनट्स दे सकते हैं, सो बिलीव मी, यू आर मेकिंग योर माइंड, योर मेंटल बॉडी रिलैक्स्ड, हेल्दी, योर फिजिकल बॉडी हेल्दी, एंड योर total all over development of the body, you are making it healthy। तो total all over development of the body आपके बच्चे का ठीक होगा इन 3 टाइप्स ऑफ प्राणायाम से। आसन के लिए मैं आपको एक और ब्लॉग बनाऊंगी। थैंक यू सो मच।